आज मैंने बनाए हैं चौलाई और पालक के टेस्टी से स्नैक्स। इसके लिए मैंने चौलाई और पालक को अच्छे से धो के रफली चॉप्ड कर लिया है। अब हम लेंगे 1 कप बेसन और 1 कप आटा। उसमें डालेंगे नमक, मिर्च, हल्दी, हींग, जिंजर गार्लिक का पेस्ट और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब इस पेस्ट में हम पत्तों को मिलाकर एक छलनी में फैलाकर स्टीम कर लेंगे। बस 15 से 20 मिनट में ये स्टीम हो जाता है। अब हम इसको थोड़ा ठंडा होने के बाद इसे निकाल लेंगे और इनको छोटे छोटे पीस में कट कर लेंगे। और एक पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा तेल और इन पीसेस को हम दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तो हमें निकाल लेंगे। आप इसे किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं, हरी चटनी के साथ, टमाटर की चटनी के साथ खाने बहुत टेस्टी लगते हैं। आप ज़रूर बना के देखिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कैसे बने हैं। बाय।